Scene 1, take 2. Action. फ्रेंड्स, इंडियंस एंड कंट्रीमैन, स्वागत है आप सबका ऑन द ज़ूम रिव्यू शो। मैं हूं आपका दोस्त उमर कुरैशी। एक बार फिर मैं आपके लिए लाया हूं एंटरटेनमेंट फ्रॉम द मैजिकल वर्ल्ड ऑफ मूवीज। सो जॉइन मी एज आई रिव्यू द लेटेस्ट मूवीज फ्रॉम बॉलीवुड एंड हॉलीवुड, सिर्फ आज के द ज़ूम रिव्यू शो पर। After getting down and dirty in the dirty picture, इमरान हाशमी और विद्या बालन एक बार फिर दिखाई देंगे इन घनचक्कर। पिछले हफ्ते की रोमांटिक फिल्म्स के बाद दिस कॉमिक थ्रिलर इज बॉलीवुड्स लेटेस्ट ऑफरिंग। इंग्लिश मूवीज के एक्शन मैन जेसन स्टैथम नजर आएंगे इन हमिंगबर्ड। इस ब्रिटिश थ्रिलर को डायरेक्ट किया है स्टीवन नाइट ने एंड ऑल्सो स्टार्स अगाथा बुज़ेक। मिस कंजीनियलिटी यानी सैंड्रा बुलक नजर आएंगी एज एन FBI एजेंट इन द एक्शन कॉमेडी द हीट। इस हॉलीवुड फिल्म को डायरेक्ट किया है पॉल फेग ने एंड ऑल्सो स्टार्स मेलिसा मैकार्थी। दोस्तों, फिल्मों के अलावा नए गानों के रिव्यूज भी सिर्फ आज के द ज़ूम रिव्यू शो पर। घनचक्कर को डायरेक्ट किया है राजकुमार गुप्ता ने। इस कॉमिक थ्रिलर में लीड रोल्स निभा रहे हैं इमरान हाशमी और विद्या बालन। सपोर्टिंग रोल्स में नजर आएंगे राजेश शर्मा और नमित दास। अब ये घनचक्कर ऑडियंस को किस चक्कर में डालेंगे, चलिए पता लगाते हैं। चक्कर पे चक्कर, घनचक्कर। संजू हैज अ यूनिक टैलेंट ऑफ क्रैकिंग सेफ्स। एक दिन उसे एक बैंक रॉबरी का मौका मिलता है एंड ही टेक्स इट अप। पंडित और रित्रीज के साथ he robs a bank of 35 crores. The trio decides to meet after 3 months to distribute the money and Sanju is given the task to hide the money. 3 महीने बाद पंडित और इद्रिस संजू को कांटेक्ट करते हैं and they realize that he has lost his memory after an accident. दोनों संजू के घर आकर रहने लगते हैं while threatening Sanju and his wife Neetu. अब संजू के पास एक हफ्ते का वक्त है to jog his memory and discover the hidden money. क्या संजू पैसों का पता लगा पाएगा? You can find out by watching घनचक्कर। इमरान हाशमी निभा रहे हैं संजू का रोल। ही प्लेज अ docile husband who has lost his memory. इमरान की एक्टिंग बहुत अच्छी है। After a long time, he has played a weak character. His expressions are superb and contribute in a major way towards making his performance believable. एक थी डायन के बाद इमरान has once again proved that he's a class act and can essay different roles. Oh yes, and he also has the mandatory kissing scene. विद्या बालन दिखाई देंगी as नीतू. She plays a Punjabi housewife who's obsessed with fashion and fashion magazines. उनका कैरेक्टर काफी इंटरेस्टिंग है एंड विद्या डज फुल जस्टिस। उनके बोलने का स्टाइल, ड्रेसिंग सेंस और लाउड बिहेवियर ऑल आर इन परफेक्ट सिंक विद द कैरेक्टर। जैसा कि एक्सपेक्टेड था, विद्या गिव्स अ सुपर परफॉर्मेंस, लेकिन अपने रीसेंट मूवीज के मुकाबले शी इज नॉट प्लेइंग द सेंट्रल कैरेक्टर। घनचक्कर को डायरेक्ट किया है राजकुमार गुप्ता ने, हु इज बेटर नोन फॉर हिज मूवीज आमिर एंड नो वन किल्ड जेसिका। स्टोरी सिंपल है एंड द एक्सिक्यूशन इज गुड टू, लेकिन द फिल्म सीम्स स्ट्रेच्ड। Backgrounds को interesting है and sets the mood of the film, especially in the funny scenes. There are some clever and funny dialogues and the suspense build-up is good. लेकिन आखिरी 20 मिनट में the film falls flat. Comedy and thriller elements have not been seamlessly blended, especially in the climax, and the screenplay could have been more taut. राजकुमार का काम decent है, but it's a notch below his last 2 movies. घनचक्कर का म्यूजिक दिया है अमित त्रिवेदी ने। टाइटल सॉन्ग को गाया है खुद अमित त्रिवेदी ने। इट इज अ फन फिल्म सॉन्ग एंड हैज वैकी लिरिक्स। लेजी लैड एक फनी गाना है जिसे गाया है रीचा शर्मा ने। द लिरिक्स इन पंजाबी एंड इंग्लिश आर हिलेरियस। अल्लाह मेहरबान एक कवाली स्टाइल फ्यूजन ट्रैक है जिसे गाया है दिव्या कुमार ने। गाना फास्ट पेस है बट इज जस्ट अबाउट एवरेज। झोलू राम को गाया है 90s के फेमस सिंगर अल्ताफ राजा ने। गाने के लिरिक्स इंग्लिश में हैं लेकिन इसका इम्पैक्ट कुछ खास नहीं है। ओवरऑल घनचक्कर का म्यूजिक एवरेज है। फ्रेंड्स, ये था मेरा रिव्यू ऑफ घनचक्कर, लेकिन मेरा वर्डिक्ट अभी बाकी है, कहीं मत जाइए। मैं अभी हाजिर होता हूं विद द वर्डिक्ट ऑफ घनचक्कर एंड द रिव्यूज ऑफ हमिंगबर्ड एंड द हीट, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक दोस्तों, द ज़ूम रिव्यू शो पर आप सबका फिर स्वागत है और मैं हूं उमर कुरैशी। ब्रेक से पहले मैंने आपको बताया घनचक्कर का रिव्यू, लेकिन इस घनचक्कर के चक्कर में आपको पढ़ना चाहिए या नहीं, ये पता चलेगा मेरे वर्डिक्ट में। सो लेट्स फाइंड आउट। घनचक्कर की स्टोरी काफी इंटरेस्टिंग है एंड हैज अ गुड मिक्स ऑफ कॉमेडी एंड थ्रिल्स। इमरान हाशमी इज फैंटास्टिक एंड विद्या बालन इज सुपर्ब टू। सपोर्टिंग रोल्स में राजेश शर्मा एंड नमित दास डू अ वेरी गुड जॉब। फिल्म थोड़ी स्लो है लेकिन सस्पेंस का बिल्डअप अच्छा है। That said, the climax falls flat. The subplots in the film merely serve as decoys and end up as loopholes. After showing a lot of promise, the second half disappoints. घनचक्कर को मैं देता हूँ
2.5 stars. Get ready for some raw action and emotion in Hummingbird. डायरेक्टर स्टीवन नाइट की इस फिल्म में नजर आएंगे ब्रिटिश हंक जेसन स्टैथम और उनका साथ दे रही हैं अगाथा बुज़ेक. Will this Hummingbird cause a flutter at the box office? Let's find out. Joseph Jones, also known as Joey, एक ex-military soldier है who's endured a traumatic life. अब वो लंदन की सड़कों में रहता है एज अ होमलेस मैन. एक दिन उस पर हमला होता है और भागते हुए ही ब्रेक्स इनटू एन अपार्टमेंट. उसे पता लगता है कि अपार्टमेंट का ओनर अब्रॉड गया है एंड वोंट रिटर्न फॉर सेवरल मंथ्स. जोई वहां रहने लगता है एंड गेट्स फ्रेंडली विद सिस्टर क्रिस्टीना हु इज अ नन. ही स्टार्ट्स वर्किंग विद अ चाइनीज गैंगस्टर एंड मेक्स अ लॉट ऑफ मनी. सिस्टर क्रिस्टीना के इन्फ्लुएंस से जोई में बदलाव आता है एंड ही बिकम्स मोर कंपैशनेट. One day he receives a disturbing piece of news which will turn his life around. जोई की लाइफ क्या मोड़ लेगी ये पता चलेगा इन हमिंगबर्ड. हमिंगबर्ड में लीड रोल निभा रहे हैं जेसन स्टैथम. ये बात जानकर इस फिल्म की अलग एक्सपेक्टेशन बन जाती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दिस इज नॉट योर टिपिकल जेसन स्टैथम फिल्म. एक्शन बहुत कम है और इमोशन ज्यादा. जेसन की एक्टिंग टेरिफिक है एंड अगाथा बुज़ेक इज सुपर्ब टू. फिल्म की पेस थोड़ी स्लगिश है एंड ऑल्दो द इमोशनल बिट्स आर वेल हैंडल्ड, यू विल मिस द थ्रिल्स एंड एक्शन. मेरे हिसाब से इवन द डाई हार्ड फैंस ऑफ जेसन वोंट बी टू प्लीज्ड विद दिस वन. एक्शन जंकीज शुडंट बी फ्लैपिंग देयर विंग्स एनीवेयर क्लोज टू दिस हमिंगबर्ड. हमिंगबर्ड को मैं देता हूं 2.5 स्टार्स. जेसन स्टैथम को टक्कर दे रही है द गर्ल गैंग ऑफ सैंड्रा बुलक एंड मेलिसा मैकार्थी विद द हीट. इस हॉलीवुड एक्शन थ्रिलर को डायरेक्ट किया है पॉल फेग ने एंड इज सेट इन बॉस्टन. Will the heat turn out to be just what the doctor ordered on a cold rainy day? आइए पता लगाते हैं. FBI स्पेशल एजेंट सारा एशबर्न 12 साल से FBI के लिए काम कर रही है. उसे प्रमोशन का एक मौका मिलता है, लेकिन उसके लिए she must solve a drug case in Boston which involves a Russian mobster. सारा बॉस्टन जाती है and gets on the job. वहां उसकी मुलाकात होती है with the foul-mouthed detective Shannon Mullins. अपना काम निकालने के लिए सारा को शैनन की मदद की जरूरत पड़ती है एंड दे बिकम अनलाइकली पार्टनर्स. लेकिन क्या ये दोनों अपनी आपसी डिफरेंसेस को भुलाकर रशियन गैंगस्टर को पकड़ पाएंगे? लेट्स फाइंड आउट इन द हीट. The Heat is a buddy cop film but with female leads. Sandra Bullock and Melissa McCarthy की acting superb है and their chemistry is a revelation. The film is packed with action and comedy but there are a lot of galis too. The retro element is evident and it's pretty cool. लेकिन फिल्म की USP है the lead actors and their brilliant chemistry. The film follows a predictable path but it keeps you entertained. The girls aren't hot but The Heat certainly deserves 3.5 stars from me. और फ्रेंड्स, अब समय आ गया है हमारे स्पेशल सेगमेंट का फ्रेश म्यूजिक रिव्यूज. फरहान अख्तर जल्द नजर आएंगे इन द एम्बिशियस बायोपिक भाग मिल्खा भाग along with Sonam Kapoor. Slow motion Angreza is an interesting blend of Punjabi lyrics and cowboy music by composer Shankar Ehsaan Loy. गाने को गाया है सुखविंदर सिंह ने along with Shankar and Loy. इस फास्ट पेस गाने में बहुत फ्रेशनेस है and is very enjoyable. मल्टी स्टारर थ्रिलर D-Day जल्द रिलीज होने वाली है, promising a lot of action. दमादम मस्त कलंदर एक फास्ट पेस गाना है which is derived from a folk song. इस गाने को गाया है मीका सिंह ने to the tunes of Shankar Ehsaan Loy. The song stays faithful to the original and Mika's vocals add energy to the composition. This one is a decent listen. दोस्तों, ये थे मेरे रिव्यूज, लेकिन ऑडियंस क्या कहती है नई फिल्मों के बारे में? We shall find out, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद. Don't go anywhere. वेलकम बैक फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं द ज़ूम रिव्यू शो और मैं हूं उमर कुरैशी. फर्स्ट डे फर्स्ट शो के बाद हमने ऑडियंस से पूछी उनकी राय, तो ये रहा पब्लिक ओपिनियन. Imran's performance was nice and Vidya Balan's performance was nice. Yeah, just okay. Nothing great. Both of them, they have done a great job. Super flop. And now it's time हमारे अगले सेगमेंट का टॉप मूवीज ऑफ द वीक व्हिच आर करंटली रनिंग इन थिएटर्स. नंबर 4 पर टाई है. द फर्स्ट वन इज शॉर्टकट रोमियो, जिसने अपने पहले हफ्ते में 1 करोड़ का बिजनेस किया है. ये फिल्म फिलहाल 500 थिएटर्स में चल रही है. नंबर 4 पर दूसरी फिल्म है यमला पगला दीवाना 2, जिसने अपने तीसरे हफ्ते में 1 करोड़ का बिजनेस किया है. ये फिल्म भी फिलहाल 500 थिएटर्स में चल रही है और इसका अब तक का नेट कलेक्शन है 30.75 करोड़. नंबर 3 पर है एनिमी, जिसने अपने पहले हफ्ते में 1.5 करोड़ का बिजनेस किया है. ये फिल्म फिलहाल 600 थिएटर्स में चल रही है. नंबर 2 पर फिर से टाई है विद द फिल्म फुकरे, जिसने अपने दूसरे हफ्ते में 10 करोड़ का बिजनेस किया है. फुकरे फिलहाल 600 थिएटर्स में दिखाई जा रही है और इसका अब तक का नेट कलेक्शन है 27.75 करोड़. नंबर 2 की दूसरी फिल्म है ये जवानी है दीवानी, जिसने अपने 4th वीक में 10 करोड़ का बिजनेस किया है. ये फिल्म भी फिलहाल 500 थिएटर्स में चल रही है और इसका अब तक का नेट कलेक्शन है अ मैसिव 184.5 करोड़. And on number 1, it's last week's big release Ranjana,
जिसने अपने पहले हफ्ते में ही 34 करोड़ का बिजनेस कर लिया है। रांझना फिलहाल 1500 थिएटर्स में चल रही है। और अब एक क्विक रिकैप मेरे आज के रेटिंग्स का। गन चक्कर को मैंने दिए 2.5 स्टार्स, हमिंग बर्ड को मैंने दिए 2.5 स्टार्स और द हीट को मैंने दिए 3.5 स्टार्स। दोस्तों, अपने रेटिंग्स भेजने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये रहा एक कंपैरिजन मेरे और आपके रेटिंग्स का। रांझना को मैंने दिए 3.5 स्टार्स और आपने भी दिए 3.5 स्टार्स। डैम गुड फ्रेंड्स, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर सेंडिंग मी योर रेटिंग्स। मुझे लिखते रहिए at facebook.com/zoomtv. Now you can also watch our episodes on youtube.com/zoomtv and dailymotion.com/zoomtv. Follow us on Twitter @zoomtv. और इस हफ्ते की फिल्मों के बारे में आपके ओपिनियंस और रिव्यूज प्लीज शेयर विद अस #zoomreview. आज का हमारा शो यहीं खत्म होता है, लेकिन डोंट फॉरगेट टू ट्यून इन नेक्स्ट वीक, क्योंकि मैं फिर लौटूंगा ओनली ऑन द ज़ूम रिव्यू शो। तब तक एंटरटेनमेंट का सिलसिला जारी रहेगा ऑन ज़ूम, इंडियाज़ नंबर 1 बॉलीवुड चैनल। मैं हूं आपका दोस्त उमर कुरैशी, सेइंग बाय बाय एंड गॉड ब्लेस।